देखो, हमारा मंकी बेटा और उसकी छोटी बहन को बहुत ज्यादा सर्दी लग रही थी, जिसके बाद वह गांव में जल रही आग के पास हाथ सेकने लग जाते हैं, पर गांव वाले मिलकर इनको यहाँ से भगा देते हैं। दोनों भाई बहन एक दिन एक पेंटिंग प्रतियोगिता में भाग लेते हैं, जिसमें सबसे अच्छी पेंटिंग बनाने वाले को 5 लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। दोनों भाई बहन ने मिलकर सबसे अच्छी एक मोर की पेंटिंग बनाई, जिसके पास ये दोनों इस गेम के विनर हो जाते हैं और इन्हें 5 लाख रुपए इनाम में मिलते हैं। लेकिन हमारा मंकी बेटा इतना अच्छा था कि 5 लाख रुपए को बहुत सारा खाना बनवा कर गरीबों को खाना खिला दिया। इसके बहुत तो सभी गांव वाले देखकर हैरान हो गए। हमारे मंकी बेटा के लिए किसने लायक तक नहीं किया।